पर्यायवाची शब्द सिनोनिम्स भाषा को रोचक तथा प्रभावपूर्ण बनाने के लिए हम साहित्यिक शब्दों का प्रयोग करते हैं। एक ही शब्द के समान अर्थ देने वाले कई शब्द होते हैं, परंतु प्रयोग के स्तर पर कुछ अंतर होता है। इस प्रकार जहां घमंड का प्रयोग किया जाएगा वहां गर्व का प्रयोग नहीं कर सकते। वे शब्द जो समान अर्थ रखते हैं, अर्थात जिन दो या दो से अधिक शब्दों का अर्थ समान होता है, वे समानार्थी या पर्यायवाची शब्द कहलाते हैं। घोड़ा, घोटक, तुरंग, अश्व, गृह, आवास, घर, भवन, कमल, पंकज, अरविंद, राजीव, क्रोध, गुस्सा, रोष, आक्रोश, आंख, नेत्र, लोचन, नयन, अध्यापक, शिक्षक, गुरु, आचार्य, हिरण, मृग, कुरंग, सारंग, आग, अग्नि, अनल, पावक, गज, हाथी, कुंजर, मतंग, गंगा, देवनदी, भागीरथी, सुरसरी, गाय, गौ, गौ, धेनु, पुत्र, सुत, बेटा, आत्मज, पक्षी, खग, विहग, पखेरु, कोयल, कोकिला, पिक, वसंत दूत, केश, बाल, लोम, अलक, अमृत, सुधा, पीयूष, अमी, अमीय, असुर, दानव, निशाचर, दैत्य, आकाश, आसमान, गगन, नभ, आम, आम्र, रसाल, पिक बंधु, गृह, आवास, भवन, घर, गणेश, गजानन, गणपति, लंबोदर, पवन, हवा, समीर, वायु, पुत्री, सुता, बेटी, आत्मजा, पर्वत, पहाड़, भूधर, शैल, पृथ्वी, भूमि, धरती, धरित्री, वसुधा, पेड़, वृक्ष, तरु, विटप, बादल, मेघ, वारिद, जलद, सरोवर, तड़ाग, तालाब, जलाशय, मित्र, दोस्त, सखा, साथी, राजा, नृप, भूपति, नरेश, जल, पानी, नीर, तोए, धरती, भू, धारा, भूमि, रात, रात्रि, रजनी, निशा, पुष्प, फूल, कुसुम, सुमन, नदी, सरिता, तटिनी, तरंगिनी, सूर्य, दिनकर, दिवाकर, भास्कर, स्वर्ण, सोना, कनक, कंचन, शत्रु, दुश्मन, रिपु, बेरी, संसार, जग, जगत, विश्व, चांद, चंद्रमा, शशि, राकेश, वस्त्र, वसन, चीर, कपड़ा, समुद्र, सागर, सिंधु, जलधि।